सब्सक्राइब टॉप फैक्ट्स। सोच जरा, अगर मैं तुझसे कहूं कि नासा ने एक ऐसी आवाज सुनी थी जो 13.8 बिलियन साल पुरानी है, तो तू बोलेगा ये पॉसिबल कैसे है? लेकिन हाँ, ये सच है। 1965 में नासा के दो साइंटिस्ट्स आर्नो पेंजियस और रॉबर्ट विल्सन एक एंटेना से रेडियो सिग्नल्स डिटेक्ट कर रहे थे। उन्हें लगा शायद बर्ड पूप ने खराब कर दिया हो सिस्टम, पर जब उन्होंने सब क्लीन किया तब भी एक अजीब हिस साउंड आ रही थी। और जब उन्होंने डेटा एनालाइज किया, पता चला कि वो हिस साउंड एक्चुअली बिग बैंग के बाद बचा हुआ रेडिएशन था। हाँ, उस ब्लास्ट की गर्मी और एनर्जी का एको जो अब भी यूनिवर्स में हर जगह घूम रहा है, जिसे हम कहते हैं कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन, यानी कि CMBR। सो टेक्निकली हम सब एक ऐसी एंशिएंट साउंड के बीच जी रहे हैं जिसका सोर्स खुद यूनिवर्स का जन्म है। मतलब जब भी तो स्काई देखता है तो बिग बैंग के एको को देख रहा होता है, बिलियंस ऑफ